जैसे ही ये प्लेन उड़ा तो बस कुछ ही मिनट बाद अचानक इसके इंजन से पंछी टकरा गए और प्लेन के दोनों इंजन फेल हो गए। फिर बिना पावर वाले इस प्लेन के पायलट ने सोचा कि प्लेन को आसपास के रनवे तक पहुंचा दूं, लेकिन ऐसा करना पॉसिबल नहीं था। इसीलिए पायलट ने प्लेन को हडसन रिवर की तरफ मोड़ दिया और पैसेंजर से कहा कि अगर तुम लोग जिंदा बचे तो समझना मैंने तुम्हें बचाया है, और अगर मर गए तो समझ लेना भगवान की यही मर्जी थी। फिर लगभग 250 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से पायलट ने प्लेन को सीधा छपैक से पानी में उतार दिया और ये इमरजेंसी लैंडिंग सक्सेसफुल रही, जिसमें सब लोग जिंदा